देख सकते हो अभी मैं चिकन चावल खा रहा हूँ, बल्कि ये पुलाव चावल है, ये बिरयानी राइस है एंड सलाद है एंड एक पराठा। तो चले अब स्टार्ट करते हैं इसे। बिल्कुल, मैं अभी सो करके उठा था तो बना हुआ था चिकन, तो मैं सोचा चलो चख लेता हूँ। और किसको किसको नॉनवेज पसंद है प्लीज़ कमेंट में बताएं एंड थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।